अस्सलाम वालेकुम PakWheels, मेरा नाम है ज़िशान और हाजिर है एक और प्रोडक्ट शोकेस के साथ। आज आपके लिए गाड़ी के लिए एक बड़ी ज़बरदस्त और बहुत कॉम्पैक्ट साइज़ का एयर कंप्रेसर लेके आए हैं। तो स्टील मेड का जो एयर कंप्रेसर है ये तकरीबन 100 वाट की पावर रेटिंग के अंदर है। इसके ऊपर एक गेज लगी हुई है, एनालॉग गेज है, जिसमें बार एंड PSI दोनों चीज़ें मेंशन है कि आप अगर बार की तरह से प्रेशर को मेजर कर रहे हैं तो बार की फॉर्म में नज़र आ जाएगा, और अगर आप PSI में देख रहे हैं तो PSI आ जाएगा। ये एक सिंगल कंप्रेसर है जो कि 6.2 बार जो कि इक्वल टू 90 PSI है। ये इसकी कैपेसिटी है कि ये 90 PSI की कैपेसिटी के हिसाब से हवा भर के दे सकता है। तो हमारी गाड़ी का आप देख सकते हैं कि टायर थोड़ा बैठा हुआ है, इसको हम स्टील मेट के साथ जो है रिफिल करेंगे। बैक साइड के ऊपर आपको इस तरह से पाइप नजर आएगा। उसके बाद इसकी वायरिंग हार्नेस है जो कि हम इसमें से निकालेंगे। ये सिग्नल लाइटर कैपेसिटी के साथ है कि आप इसको सिंपली सिग्नल लाइटर के अंदर प्लग इन करके इसको यूज़ कर सकते हैं। स्विच ऑन होने के बाद आपको कंप्रेसर के ऊपर एक वाइट कलर की लाइट जो है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी, जो कि रात के टाइम आपको एक इल्यूमिनेशन टाइप लाइट है जो कि आपको जो है इल्यूमिनेशन लाइट देगी, ग्लो देगी। इसको सबसे पहले इसके ऊपर लॉक करते हैं, तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो हमारी हवा जो है 30 PSI हो चुकी है। अब हम सिंपली इसको रिमूव कर लेंगे। तो इस प्रोडक्ट को आप हासिल कर सकते हैं घर बैठे, हमारी स्क्रीन पे दिए हुए नंबर के थ्रू ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। इंशाल्लाह हाजिर होंगे नेक्स्ट टाइम एक और यूजफुल प्रोडक्ट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।